तो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल ज्ञान स्टूडियो। फ्रेंड्स, बदलता मौसम अपने साथ कई सारी बीमारियां लेकर आता है और मानसून के मौसम में खासकर सर्दी, जुकाम, खांसी, सिर दर्द जैसी समस्याएं बहुत ही आम होती हैं। इन सामान्य सी दिखने वाली समस्याओं को अगर सही तरीके से इनका उपचार नहीं किया जाए तो यह आपके शरीर में गंभीर समस्या पैदा कर सकती हैं। खांसी भी एक ऐसी ही समस्या है जो कि मौसम में बदलाव के कारण आपके शरीर को जकड़ लेती है और आपके शरीर में दिक्कत करती है। तो ऐसे में कई बार आप घरेलू उपचार की सहायता से बहुत ही आसानी से इन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। यदि आपको भी खांसी की प्रॉब्लम है तो मैं आपको कुछ उपाय बता रही हूँ, इन्हें आप अपनाइए तो ये आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद साबित होंगे और आपकी खांसी को झट से दूर करेंगे। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं? खांसी से छुटकारा पाने का सबसे अचूक तरीका है गाय का घी। गाय के घी को लेकर उसे छाती पर मलिए। दिन में 2 बार ऐसा करने से आपको खांसी में जल्द ही आराम मिलता है। इसके अलावा सूखी खांसी से राहत पाने के लिए मुंह में सौंफ रखकर चबाएं। नियमित रूप से ऐसा करने से आपको खांसी से छुटकारा मिल जाता है। अगर आपको सूखी खांसी की समस्या है तो आप बतासे में थोड़ा सा लौंग का तेल लगाकर खाइए। ऐसा करने से आपकी सूखी खांसी काफ़ी जल्दी ठीक होती है और आपको इस समस्या में काफ़ी जल्दी राहत मिलती है। अगर आप जल्द ही खांसी से छुटकारा पाना चाहते हैं, इसे ठीक करना चाहते हैं तो आप क्या करें, 1 चम्मच हल्दी पाउडर को दूध में मिलाकर पिएं। तो इससे आपके खांसी की समस्या जो है वह दूर होती है, आपके गले में सिकाव लगता है और आपको यदि बलगम की प्रॉब्लम होती है तो वह भी दूर हो जाती है और आपको खांसी में बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। दवाइयाँ खाने के बाद भी अगर खांसी कम नहीं हो रही है, आपके सीने में दर्द होने लगा है तो आप क्या करें, सरसों का जो तेल होता है उसे गर्म करके उसमें थोड़ा सा कपूर मिलाइए और अच्छी तरह से अपनी छाती और पीठ पर इसे मालिश करिए। दिन में आप 2 से 3 बार यह कर सकते हैं। ऐसा करने से आपकी खांसी की समस्या और जो दर्द की प्रॉब्लम हो रही है बहुत ही आसानी से ठीक हो जाएगी। इसके अलावा अगर खांसी की समस्या को आप जड़ से मिटाना चाहते हैं तो 1 चम्मच शहद में आंवले के पाउडर की थोड़ी सी मात्रा मिलाएं और सुबह शाम उसका सेवन करें। नियमित रूप से ऐसा करने से आपको खांसी की समस्या में राहत मिल जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको काफ़ी लंबे समय से खांसी है और आप इस समस्या से परेशान हैं तो आप 1 चम्मच शहद लेकर उसे चाटें। ऐसा करने से आपके शरीर में बनने वाला कफ जल्दी ही बाहर निकल जाता है, जिससे आपको खांसी में बहुत ही जल्दी आराम लग जाता है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ 7 से 8 बहुत ही आसान घरेलू उपचार हैं। आप इन्हें अपनाइए तो इससे आपको खांसी की समस्या में काफ़ी जल्दी आराम लगेगा। तो फ्रेंड्स, ये थी एक छोटी सी जानकारी। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। इसी तरह की और इन्फॉर्मेशन के लिए आप नीचे दिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक जरूर कीजिए। साथ ही आप बेल के आइकन को दबाइए ताकि जब भी मेरे चैनल पर नया वीडियो आए तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर भी जरूर कीजिए ताकि और लोगों तक यह जानकारी पहुंचे।